बलदेव क्षेत्र में हुई बारिश के साथ ओले पड़ने से सरसों व आलू की फसल में नुकसान से किसानों के चेहरे मुरझाए गए हैं। इंद्र के प्रकोप ने अन्नदाता को हिलाकर रख दिया है। किसानों का कहना है कि इस समय वे मौसम हुई बारिश व ओले पड़ने से काफी नुकसान हुआ है। क्षेत्र के गांव सरकोरिया, बैकुंठपुर, नगला, मौजी, सुरीर आदि स्थानों पर बारिश के साथ ओले पड़ते देख किसान हे राम पुकारने लगे। किसान कन्हैया लाल राघव सिंह शक्कर, किसानों का कहना है कि बारिश से गेहूं की फसल को तो फायदा है, लेकिन आलू और सरसों की फसल को इस बारिश से नुकसान हो गया है। 24 घंटे से रुक रुक कर बारिश हो रही है। इसी के चलते तमाम इलाकों में किसानों के चेहरों पर शिकन के बादल मंडराए हुए हैं। कई किसान इसको गेहूं और सरसों के लिए फायदेमंद बता रहे हैं, तो कई किसान आलू और सरसों के लिए नुकसानदायक बता रहे हैं, तो कुछ ओलों की वजह से कराह रहे हैं। ये लोग अंदर चौथैया बोल लो भैया, पिछली वो तो आलू के भाव ने मात दो, अब के पूरी फसल ने जाने ओरे ने मात दी भैया। मैं खेत पे आयो वो तो टोपा लगे रो नहीं भैया, म्यू मरे को तो देख लियो भैया, खूब तुम्हें आंख ने गार के सो मे संग है रोए, मे संग का पूरे किसाने संग है रो, परमात्मा रूठ रो जा किसान थे। अब क्या करे, कबो भाव तो कबो म्यो, कबो इंद्रो, कबो जो ओरे रही सही कसर। पहली पोत का मड़ावली में बड़े बूढ़े बताया ना कि जीवन में पहली पोते थे और देखियो नहीं आज। नाम है आपका? मोहन सिंह। मोहन जी, जो अभी बारिश ओले पड़े हैं, इसमें फसलों को क्या नुकसान है? फसल भी नुकसान है सा लाया में, तो मतलब बरसात की वजह से लाया गिर गया है और ओले से मतलब फरी टूट गई है और आलू ने फसल बर्बाद है। मतलब ओले से मतलब जगह आलू इतना टूट गए हैं मतलब। तो किसान बार बार परेशान हो रहे हैं, तो एक तो गऊ और वो उससे परेशान हो रहे हैं। अब मौसम के भी हिसाब से तो आगे के लिए क्या करना चाहिए? गानी गुड़ती वारंट कोई ध्यान ना दे रही कैसी, मतलब किसान जगह सभी हालत परेशान रहते हैं। मतलब हमारे खेत में परिवार मतलब और खा रहे हैं, फिर पशु होता है खा जाता है, सुबह खा जाए, मतलब रात में शाम की शाम में खा जाए, खा ही जाता है खाना मतलब। तो क्या फायदा है? यह मतलब ये खाद पानी मतलब ये बहुत बढ़िया हो गया है। हाँ। और किसान के लिए बहुत महत्व पड़ रहा है। अच्छा, क्या क्या फायदा है इसको? इससे मतलब ये पानी बच रहा है हमारे लिए और सब चीज का मतलब उपलब्ध मिल रही है। मतलब एक जो किसान को पानी लगाना पड़ता है वो नहीं लगाना पड़ेगा? हाँ, वो नहीं पानी लगाना नहीं पड़ेगा। अगर बात करें आलू और सरसों की तो? हाँ, तो मतलब ये आलू में नुकसान हो सकता है। नुकसान हो सकता है। हाँ, और फिर राई में फायदा है। राई में फायदा है बहुत बढ़िया। और गेहूँ में? गेहूँ में फायदा है। तो जम के बारिश हो रही है? बहुत जम के।